हेलो गाइज, वेलकम बैक टू द न्यू ब्लॉग। तो गाइज आज है 15 अगस्त। तो सबसे पहले हैप्पी इंडिपेंडेंस टू ऑल व्यूवर्स। तो गाइज 15 अगस्त आप सभी को पता है क्यों मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन हमें आज़ादी मिली थी। तो इसी आज़ादी को मनाने के लिए हम आ गए हैं भाई काला पानी, जिसे सेलुलर जेल भी कहते हैं। क्योंकि इस सेलुलर जेल के अंदर एक लाइटिंग एंड साउंड शो होता है, जिसमें सारी कहानी बताई जाती है कि कैसे हम आज़ाद हुए, कैसे सेलुलर जेल बनी, कैसे काला पानी बना। तो उसमें सारी हिस्ट्री बताई जाती है। तो आज हम आपको वो हिस्ट्रिकल शो दिखाएंगे। तो गाइज बने रहिएगा हमारे साथ, क्योंकि शो बहुत ही अच्छा है। तो गाइज बने रहिए। तो गाइज अभी हम अंदर आ गए हैं, बैठे हुए हैं यार अभी ना, यहाँ टीन के नीचे बैठे हुए हैं। तो गाइज ये पहले शो स्टार्ट नहीं हो रहा था क्योंकि बारिश आ रही थी, पर फिर थोड़ी हल्की बारिश हुई और सभी ने रिक्वेस्ट की, तो ये आज शो हो रहा है क्योंकि आज 15 अगस्त है। हम सब ने रिक्वेस्ट की कि सर हम भी बाहर से आए हुए हैं, तो प्लीज इसे आज चलाया जाए। तो सभी लोगों ने रिक्वेस्ट की, तो आज फिर रिक्वेस्ट पे ये शो चल रहा है। तो गाइज आज ये बहुत ही हिस्टोरिकल शो होता है। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है। और पूरी वीडियो देखना गाइस, क्योंकि पूरी वीडियो में पूरा आपको हिस्टोरिक टच जो होता है सारा पता चल जाएगा, कैसे क्या हुआ था, कब आजादी मिली थी, कौन कौन से विद्रोह हुए थे, कैसे हुए थे। तो सब इस शो में दिखा दिए जाएंगे। तो गाइस बने रहिएगा इस शो में। अभी ये देख लो, क्योंकि अभी स्टार्ट हुआ है, तो अभी यहाँ पे सारी ना चेयर अभी खाली पड़ी है, क्योंकि आगे बारिश हो रही है। क्योंकि हम जिस चेयर लाइन में बैठे हैं बस इसी लाइन के ऊपर थोड़ी शेड है, जिसकी वजह से बारिशें नहीं हमारे ऊपर आ पा रही है। तो अभी शो स्टार्ट होता है, तो शो स्टार्ट होने के बाद हम आपको दिखाते हैं। तो गाइज बने रहिएगा, क्योंकि शो काफी हिस्टोरिकल है, तो आपको काफी नॉलेजेबल भी है और अच्छा लाइटिंग शो है। तो देखेंगे तो अच्छा लगेगा कि भारत की स्वतंत्रता की कहानी और कैसे कैसे हमारे वीर सेनानियों पर अत्याचार हुए वो सब दिखाए जाएंगे इसमें गाइज। तो गाइज बने रहिए, अभी स्टार्ट होता है तो हम आपको दिखाते हैं लाइटिंग शो। ये लाइटिंग शो स्टार्ट हो गया है। जो यहाँ पे होता है ये सब कुछ बोल के आपको बताते रहेंगे। अभी ये जो हमारे स्वतंत्रता सेनानी थे वो सब, ये जो भैया इधर आ जाए यार, हमें देख लें। तो वो लग नहीं रहा है। हाँ यार, ये सारे अपने स्वतंत्रता सेनानी है भाई, जो भी थे ना सारे, ये सब जा रहे हैं। इस तरह को उन्हें यातनाएं दी जाती थी। उनके हाथों में बेड़ी, पैरों में बेड़ी गिर के चलते थे, उस तरह से चल रहे हैं सारे ना। वो आगे गए तो ये पीछे जा रहे हैं अभी, क्योंकि साउंड में बोल रहे हैं, सब आप सुन नहीं सकते हैं। आज इस घर में हम तैयार थे मर जाने को, जीत की हमसे छुड़ाया है आने को। जिंदगी भर तो हमें भेज के काले पानी, जिंदगी भर तो हमें भेज के काले पानी। कैसे यातनाएं दी जाती थी ये दिखाया गया है ना। कैसे जो अंग्रेज हमारे स्वतंत्रता सेनानी को पीट रहे थे, देखिए मंगल पांडे की फौज, जो कि 1857 में स्टार्ट हुई थी, सबसे पहली क्रांति। मंगल पांडे की ललकार, अपने रानी झांसी ताकतों पे, रानी झांसी ताकतों पे, राजी दिल्ली दरबार। तो भाई इसमें दिखाया हुआ है कि जितने भी अपने स्वतंत्रता सेनानी थे, रानी लक्ष्मीबाई तात्या टोपे, कैसे आजादी का हमारा जो विद्रोह स्टार्ट हुआ है, तो कैसे छोटी सी चिंगारी बड़े विद्रोह में बदल गई, वो इसमें दिखाया गया। तो भाई देखिए ध्यान से।
It's a ballot और one drill और इससे ताल्लुक रखने वाले दूसरे अपराधियों के लिए कैद या देश निकालने की सजा दी गई हो। और इस तरह अंडमान द्वीप समूह की पुरानी खाड़ी का नाम लेफ्टिनेंट आर्चिबाल्ड ब्लेयर के नाम पर तो ब्लेयर रखकर मुजरिमों की बस्ती कायम की गई। पोर्ट ब्लेयर भी चाहिए। सन 57 के दिनों के नक्शे कुछ ही साल बाद पोर्ट ब्लेयर का चाहिए। अंडमान की धरती पर पैर रखे वहावी आंदोलन के राजनीतिक बंदी में 1860 से 1872 के बीच बहुत से वहावी आंदोलनकारी अंडमान भेजे गए। सरहदी सूबे का रहने वाला एक पठान शेर अली आफरीदी भी अंडमान में उस समय उम्र कैद की सजा काट रहा था और अंग्रेजों से बदला लेने के लिए मौके की तलाश में। शेर अली, तुम इस भीड़ में कैसे? हम सुना है फिरंगी का लाट साहब इधर आता है। हम भी देखने आया है जुल्म करने वाले का सरदार कैसा दिखता है। मिस्टर ब्लेयर, मैं सोचता हूँ कि इस खूबसूरती के बीच रहने के लिए प्रिजनर होना भी मैं एक्सेप्ट कर लेता। Yes, indeed. Just look how beautiful this place is. ये प्रिजनर लोग इस खूबसूरती को ना देखें वरना इस टॉपिक को प्रिजन नहीं स्वर्ग समझते। यस सर, आप ठीक कहते हैं। इधर आइए प्लीज। इधर आप खुराक में लगे तुझे। शेर अली है सजायाफ्ता कैदी, सजा में रियायत पाकर नाई की दुकान जलाता है। जैसा कि होना था शेर अली को फांसी हो गई। फांसी गिराया भाई जो कल गिराया था, लाल लाइट जली हुई है ना यहाँ पे। तो भाई यहाँ शेर अली को फांसी दे दी गई थी। शायद इसी घटना का असर था कि ब्रिटिश सरकार ने कैदियों के साथ और भी कड़ाई बरतने के बारे में गंभीरता से सोचना शुरू किया। नतीजे के तौर पर सन 1896 में पोर्ट ब्लेयर की खौफनाक सेलुलर जेल का काम चीफ कमिश्नर केविन और इंजीनियर मैक्विन की निगरानी में शुरू हुआ। आपकी जांच पूरी हो गई? यस सर, हमने पूरा टापू का मुआयना कर लिया है। तो आपके हिसाब से जेल कहाँ बनेगी? मेरा राय में जेल इसी जगह बने तो अच्छा रहेगा सर। इस पहाड़ी पर? यस सर, हम इस पहाड़ी को ईस्ट का तरफ ऊपर से काटकर समुद्र से 60 फीट की ऊंचाई पर मैदान बना देगा। इससे दो फायदा होगा, जेल के लिए जगह निकलेगा और पहाड़ी खात में से जो मिट्टी निकलेगा उससे हम नीचे का दलदल को भरकर ऑफिसर्स के लिए टेनिस एंड क्रिकेट खेलने का मैदान, इवन जिमखाना क्लब भी बना सकता सर। तय हुआ कि 5 लाख रुपए की लागत से पोर्ट ब्लेयर की इस पहाड़ी पर जेल बनेगा। फौरन कारीगरों के अलावा 600 कैदियों को काम पर लगा दिया गया। इस जेल में एक वक्त में 700 कैदियों को बंद रखा जा सकता है।
योजना के अनुसार जेल के बीचों बीच एक मीनार बनाई जानी थी, जिसकी 7 दिशाओं में 7 खंड किसी सितारे की भुजाओं की तरह निकले। हर खंड में 3 मंजिलें बनाई जानी थी और 7 खंड में कुल मिलाकर 698 कोठरियों का निर्माण होना था। 698 में सही करा है, 700 बड़ा है। ईंटों की ढलाई के लिए ट्रेन की 5 मील लंबी पटरी बिछाई गई। इमारत बनाने के लिए ढेर सारे सामान गाड़ियों से मंगवाए गए। जेल को बनाने में कोई 3 करोड़ ईंटें इस्तेमाल की गई। इंसानी खून पसीने की तो कोई गिनती नहीं। यहाँ कौन है? सुबह दोपहर शाम रात कोड़े चलते रहे और काम होता रहा। दीवारें उठनी शुरू हुई। आखिरकार 10 साल बाद 1906 में यह विशाल फाइल जेल तैयार और यहीं से खंडवा के इतिहास का सबसे काला दौर शुरू हुआ। हाँ, सच कहते हो। आज भी अभी बताएगा याद करके झुरझुरी सी हो जाती। तो भाई ये है वो पीपल का पेड़ जो हम बता रहे थे पिछली वीडियो में। अब ये सारी हिस्ट्री बताएगा कि यहाँ क्या क्या हुआ था। हर रोज अपनी जान की खैर मनाता रहा, क्योंकि इस पहाड़ी पर उगे हुए घने जंगल साफ करने के दौरान बहुत से लोग थे जिनका ख्याल था कि मुझे भी और पेड़ों की तरह काट गिराया जाना चाहिए। लेकिन मैं बच निकला। मेरी किस्मत में शायद खड़ा रहकर इस जेल में होने वाली यातनाएं देखना लिखा था। हर एक कैदी जेल के फाटक के भीतर आकर मेरी डालियों के नीचे से ही निकला है। जैसे जैसे अंग्रेजी शासन के खिलाफ आजादी की मांग तेज हुई, ब्रिटिश सरकार ने सेलुलर जेल के फाटक हर छोटी बड़ी बात के लिए खोलने शुरू कर दिए। किसी ने पर्चा निकाला तो अंडमान जेल, किसी ने लेख लिखा तो अंडमान जेल। लेकिन जब आजादी की लौ दिल में जल रही हो तो लोगों को कब तक रोका जा सकता है? 20वीं सदी शुरू होते होते फिरंगी सरकार के खिलाफ जंग में तेजी आ गई। अलीपुर षड्यंत्र कांड, चटगांव डकैती कांड, काकोरी कांड, लाहौरी बम कांड, मोपला विद्रोह, नासिक षड्यंत्र, कितने मामले गिनवाए, ये सूची लंबी है। लिहाजा एक नए किस्म के अभियुक्तों ने अंडमान की सेल्युलर जेल में कदम रखा। ये नई किस्म थी क्रांतिकारियों की। क्या शानदार लोग थे, मस्ती में झूमते गीत गाते जेल में कदम रख रहे थे, मानो जेल नहीं मंदिर जा रहे हो। आजादी के ये परवाने देश के कोने कोने से आए थे। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। वक्त आने दे बता दे आसमां, तुम अभी से क्या बताएं, क्या हमारे दिल में है। सोहन सिंह भटना, हाजिर। मोतीलाल वर्मा, हाजिर। पंडित परमानंद शास्त्री, हाजिर है। बटुकेश्वर दत्त, हाजिर। सत्येंद्र नाथ सान्याल, हाजिर। उल्लासकर दत्त, हाजिर। पृथ्वी सिंह आजाद, पृथ्वी सिंह आजाद, हाजिर। हर आदमी के दिल में स्वाधीनता की लौ जल रही थी। इस जोत को बुझाने का काम ब्रिटिश सरकार ने जिस अफसर को सौंपा वो था सेल्युलर जेल का जेलर धीरू बेरी। जमादार। जी हुजूर। जी हुजूर। मैंने आप कैदी लोग आया। जी सरकार, सभी लाइन से खड़े हैं। जी है।
चलो इनसे कह दो कि इस जगह पर हम शेर को पालतू बनाता है। जो जेल का दीवार देता है, जानता है इसको इतना नीचे क्यों बनाया? इधर से कोई भागने को नहीं सकता। यह सब तरफ 1000 माइल्स तक पानी है और ऊपर खुदा है। और तुम हमको देखता है? हम इधर का खुदा है। डेविड पेरी। उस तरह कैदियों से ठस भरी जेल की गर्मी, सीलन भरी बदबूदार हवा में कैदियों का बंदी जीवन शुरू होता है। बेड़ियों की आवाज, वार्डनों की गाली गलौज और मार खाते कैदियों की चीख पुकार से गूंजते कोठरियों का दम घुटना माहौल कड़े से कड़े इंसान को तोड़ने के लिए काफी था। लेकिन कोठरियों में कैसे बंदी किया है, इन्हें ये माहौल हताश करने के बजाय जुल्म का मुकाबला करने की प्रेरणा देता रहा। वीर विनायक दामोदर सावरकर, ये नाम ऐसे ही बंदियों में बड़े सम्मान के साथ लिया जाता है। जयोस्तुते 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 श्री महामंगले शिवस्मरे शुभरे श्री महामंगले स्वतंत्र भगवती जयोस्तुते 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 रेडियो में झगड़े वीर सावरकर जब सेल्युलर जेल के अहाते में दाखिल हुए तो उनकी जंजीरों से जुड़े लोहे के पट्टे पर उनके जेल की मियाद खुदी हुई थी 50 बरस। 24 दिसंबर 1910 से 30 दिसंबर 1960 तक। वीर सावरकर, तुमको 2 बार का उम्र कैद का सजा मिला है। 50 बरस बाद सरकार तुमको छोड़ देगा। मुझे तुम्हें विश्वास है कि तुम और तुम्हारी सरकार 50 बरस से ऊपर रह। सावरकर को इस बात में रत्ती भर शक नहीं था कि आजादी की जो लपटें हिंदुस्तानियों के मन में धड़क रही उन्हें अंग्रेज अब बुझा नहीं सकेंगे और जल्द ही उन्हें जान। इसी प्रबल विश्वास के बल पर सावरकर 10 बरस लंबा अरसा सेलुलर जेल की एक ही कोठरी में रह सके। उन्हें बहुत ही खतरनाक कैदी करार देते हुए इतने कड़े पहरे में रखा गया था कि उनके भाई गणेश को 2 बरस तक पता भी नहीं चला कि वीर सावरकर उनके ही नक्श कदम पर चलते हुए सेलुलर जेल आ पहुंचे। जहां बरसों की तकलीफ है, जेलर के जुल्म है, कड़ी मेहनत और निदान अकेलापन है, जहां जिंदगी 13 फुट लंबी और 7 फुट चौड़ी कोठरी में सिमट कर रह जाती है। ये कैसा सब दिखा रहा है? चावल में कंकड़ है, सब्जी में रेत है, दाल में कीड़े। खाना क्या है? घास फूस है,
बदन भी देखो कैसे टूटे फूटे, जंग से लाल और तेल से जुड़े हुए। सबसे ज्यादा कमी तो पानी की है। आज सुबह जब मैंने पानी मांगा, जमादार बोला दिन में 2 बार मिलेगा बस। अरे पीने लायक होता तो बात नहीं। इतनी बात मारता है कि नाक बंद करके पीना पड़ता है। इस खाने को कैसे खा सकते हैं? कैदियों को गाली देना या पीटना मामूली बात थी, चाहे वो खा रहे हो या काम कर रहे हो। और काम न सिर्फ मुश्किल था बल्कि उसका कोटा भी तय था। 7 में से 4 घंटों की कोठरियों में तेल निकालने के उपकरण लगे थे। इंदुभूषण, सुधीर, हेमचंद, तुम लोग इधर चलो। नारियल के बोरे उठाओ। हर बोरे में है 25 सेब नारियल। इन्हें पहुंचाओ तीसरी मंजिल पर। शाम तक हर आदमी को 30 पाउंड तेल निकालना है, समझे? हम इतना तेल कैसे निकालेंगे? वो मशीनें तो हाथ से चलानी पड़ती हैं। जबान मत लड़ाओ बदमाश। जो हाथ बम पिस्तौल चलाते हैं वो मशीन नहीं चला सकते। चलो जल्दी करो, भाग कर जाओ और काम करो। मेरा बात ध्यान से सुनो। जी हुजूर। जो आदमी काम नहीं करे उसको पेट लगाओ। जी हुजूर। समझा? जी। सजा दो, कोई छूट नहीं दो। जी। खोजा पूरा कराओ। जी। लेकिन तमाम मारपीट और गाली गलौज के बावजूद वो किसी की भी हिम्मत तोड़ने के लिए काफी थी। जमादार, इसको 2 दिन तक टाट का वर्दी पहनाओ। कल से इसका खाना बंद। जी। सिर्फ 2 कप कंजी दो। जी। ये पहला बार काम नहीं पूरा किया, इस वास्ते इसको 1 हफ्ता आबकारी में रखो। जी। ये बाकी का बच्चा है, इसको बेड़ी डालो। इसको भी बेड़ी डालो 6 महीने तक। तुम अब तक 5 बार काम का कोटा पूरा नहीं किया, हम तुमको इस बदमाशी का मजा चखाएगा। जमादार, इसको तन्हाई में रखो। सर्जरी कंफाइनमेंट, कोठरी में काम दो। और इसको पेट लगाओ। और मार। नारे बोले, बोल नारे, बोल नारे, बोल नारे, जितनी ताकत है बोल नारे। खासकर दत्त ने इस सारी तकलीफ की दिल को छू लेने वाली तस्वीर खींची है। हमारे गांव में तेल के लिए कोयलों में बैल जोते जाते हैं। वो भी दिन में 10 से 12 सेर से ज्यादा तेल नहीं निकाल पाते। जेल में मुझे 2 और कैदियों के साथ बैल की जगह जोत दिया जाता था और हमें शाम तक 1 मन नारियल का तेल निकालने का काम सौंपा जाता। जमादार हमें दौड़ने पर मजबूर करते और रफ्तार धीमी होने पर कोड़े मारते। हर रोज न जाने हम कितनी बार लड़खड़ाते, गिरते और मार खाते। और ये सिलसिला निरंतर चलता रहा। हुजूर, ये काम करने से इनकार करता है। क्यों काम नहीं करेगा? 6 साल बर्बाद भी जमादार करते हैं, उसमें मैं काम नहीं करूंगा। मारपीट और सजा का नतीजा ये हुआ कि उल्हासकर ने 7 दिन के बाद खाना पीना और बात करना भी बंद कर दिया। वार्डनों का ख्याल था कि उल्हासकर पागल होते जा रहे हैं, लेकिन जेलर बेनी ने इसे नाटक बताते हुए उल्हासकर को बिजली के झटके लगाने का हुक्म दिया, जिसके बाद उल्हासकर 3 दिन और 3 रात बेहोश रहे। उसके बाद कहीं जाकर डॉक्टर को बुलाया गया। सुनो मिस्टर उल्हासकर, हम जानता है
जब अपने मुल्क का आजादी के वास्ते ये करता, हम तुम्हारा काम को ठीक नहीं समझता, लेकिन तुम अभी जवान है। एक दिन अपना सजा पूरा करके वापस अपना मुल्क जाएगा, तब अपना हाथ से जान क्यों लेता? क्या तुम डरपोक है? हम अपना सीनियर ऑफिसर का हुक्म नहीं बदल सकते, लेकिन तुम चाहेगा तो हम तुमको मेंटल हॉस्पिटल में भर्ती करवा देगा। ठीक है, इन जानवरों के बीच रहने से पागलों के बीच रहना बेहतर होगा। उल्लासकर की सारी तकलीफ का जीवन जीवन में पर कोई असर नहीं हुआ। उल्लासकर की जिसके सामने बुलबुल देश प्रेम के गीत गा रही हो, वही सावरकर के कोठरी है। एक बार में 3 कैदियों को फांसी पर लटका दिया जाता। दिल दहला देने वाली चीखें निकलती, जेल का घंटा खनखना उठता, जेल की मीनार पर लगी बत्ती जलती बुझती रहती और 8 मील दूर तक खड़े जहाजों तक खबर पहुंच जाती कि फिर से कुछ कैदियों को फांसी पर लटका दिया गया है। 12 मई 1933 को कैदियों ने फिर भूख हड़ताल का सहारा लिया। भूख हड़ताल करने वालों में सरदार भगत सिंह के बहादुर साथी महावीर सिंह भी शामिल थे। हड़ताल के 5वें दिन जब कैदियों को जबरदस्ती खुराक दी जाने लगी, तो महावीर सिंह ने ताकतवर विरोध किया। जालिमों, तुम नहीं जानते कि हम कौन हैं। हम मर सकते हैं, छुप कर नहीं रह सकते। हमें ऑर्डर मिला है तुम्हें दूध पिलाने का। चलो जवाहर, पकड़ो इसे। भाई यहाँ ना जिन्हें जबरदस्ती खाना खिला रहे थे, जिसकी वजह से ना इनकी देखो डेथ हो गई, क्योंकि ये अनशन पे थे। तो देख लो आप। अरे इसकी तो आंखें लग गई। अरे इसकी तो आंखें लग गई है। अब क्या करें? लगता है उसके हिब्बों में चला गया है। क्या हो? नली निकालो, जल्दी करो, जल्दी। इसकी तो सांस बंद हो गई। अब क्या होगा? राज को चुप ठिकाने लगा दो, किसी को कान खबर ना हो। मैं तो कहता हूँ साहब, इसकी लाश को बोरे में डालकर पत्थर से बांध कर समुद्र में बना दो। ऐसा लेकिन ये खबर छिपी नहीं रह सकी। जब लोगों को पता चला तो देश भर में विरोध की भीषण लहर फैल गई। और 45 दिन बाद 26 जून 1933 को जेल अधिकारियों ने हथियार डाल दिए, लेकिन देश अभी भी गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ था। इन्हीं हालात में सन 1937 के संवैधानिक सुधार लागू किए गए और कांग्रेस ने अनेक प्रांतों में मंत्रिमंडल कायम किए। स्वाधीनता की तरफ बढ़ते कदमों में तेजी लाने के लिए अंडमान के सेलुलर जेल के बंदियों ने भी आवाज बुलंद की। बंदियों की रिहाई, स्वदेश वापसी और राजनीतिक बंदियों के लिए बेहतर सुविधाएं हासिल करने की मांग को लेकर 24 जुलाई 1937 को
सेलुलर जेल के कैदियों ने सामूहिक अनशन शुरू किया। वंदे मातरम, वंदे मातरम। भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की। इस भूख हड़ताल का असर पूरे देश पर पड़ा। जगह जगह कैदियों के समर्थन में आंदोलन होने लगे। सारे देश के राजनीतिक बंदियों ने अनशन शुरू कर दिया। गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर और कांग्रेस की कार्यकारिणी की तरफ से जवाहरलाल नेहरू ने कैदियों से भूख हड़ताल समाप्त करने की अपील की और 28 अगस्त 1937 को गांधी जी ने सेलुलर जेल के बंदियों को तार से संदेश भेजा। मैं गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर और वर्किंग कमेटी की राय में अपनी अपील भी जोड़ना चाहता हूं। आप सब हड़ताल वापस ले लें और हम पर भरोसा रखें। हम आपको राहत दिलाने के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं। कैदियों पर गांधी जी की इस अपील का बहुत असर पड़ा। सभी कैदियों ने आपस में सलाह करने के बाद जवाब दिया। देशव्यापी अपील और आपके संदेश ने हमारे दिलों को छू लिया है। हम इस भरोसे पर भूख हड़ताल मुलतवी कर रहे हैं कि सारे देश ने हमारी मांगों और हमारे उद्देश्य को अपना बना लिया है। वंदे मातरम। 36 दिन के संघर्ष के बाद एक बार फिर बंदियों की जीत हुई। 37 से सेलुलर जेल के कैदियों की स्वदेश वापसी शुरू हो गई। आखिरी जत्था जनवरी 1938 में रवाना हुआ और 80 साल बाद सेलुलर जेल राजनीतिक बंदियों से खाली हो गई। अंडमान द्वीप समूह के इतिहास का एक तकलीफदेह दौर खत्म हो गया। मगर एक और अचानक दौर शुरू होने वाला था। 1939 में दूसरा विश्व युद्ध शुरू हुआ और 1942 में जापानियों ने अंडमान पर कब्जा कर लिया। हालांकि अंडमान पर जापानियों का कब्जा सिर्फ 3 साल था, लेकिन इस अरसे में ही उन्होंने काफी जुल्म किया। हर आदमी उनकी नजर में अंग्रेजों का जासूस था। हर रोज खेतों से, दूर दराज के गांव देहात से दसियों लोग पकड़े जाते और मौत के घाट उतारे जाते। बहुत से लोग तो खाने की कमी के कारण जहाज पर लादकर दूर समुद्र में फेंक दिए जाते। इसी दौरान नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंडमान आए और जेल का मुआयना भी किया, मगर जापानी उन्हें जेल के उन हिस्सों में नहीं ले गए जहां वो सैकड़ों कैदियों को जासूस करार देकर तकलीफें पहुंचाते थे। अपनी छोटी सी अंडमान यात्रा के दौरान नेताजी ने तिरंगा भी फहराया। अगस्त 1945 में दूसरा महायुद्ध समाप्त हुआ और 3 साल 6 महीने 15 दिन के कब्जे के बाद अक्टूबर 1945 में अंडमान की जापानी छावनी में अंग्रेजों के आगे हथियार डाल दिए। सेलुलर जेल के फाटक एक बार फिर खुले और कैदियों को रिहा कर दिया गया।
इसके बाद 2 साल के अंदर भारत में ब्रिटिश सरकार का शासन खत्म हो गया। अंडमान द्वीप समूह अब काला पानी के खौफनाक नाम से नहीं जाना जाता, लेकिन ये सारी तकलीफें जो आजादी के प्रेमियों ने यहां झेली, वो सारी कुर्बानियां जो देशभक्त वीरों ने यहां दी, आज भी देशवासियों के दिलो दिमाग पर छपी हुई है। इसीलिए अंडमान के भूतपूर्व राजनीतिक बंदियों के भातृत्व मंडल की इच्छा को स्वीकार करते हुए भारत सरकार ने 30 अप्रैल 1969 को घोषणा की कि सेलुलर जेल को राष्ट्रीय स्मारक के रूप में सुरक्षित रखा जाएगा। भारत की आजादी के दीवानों ने जो अमानवीय यातनाएं इस कारागार में सही, ताकि भारतवर्ष आजादी की उन्मुक्त हवाओं में सांस ले सके, उन बलिदानों को आने वाली पीढ़ियां भूल नहीं पाएगी। तो गाइस ये था सेलुलर जेल का लाइटिंग शो, जो इसमें पूरी काले पानी वाली जो कहानी बताई है वो मैंने पूरी रिकॉर्ड करके की हुई है, और आपको वीडियो में आपने देख ही लिया। अगर आपको ये शो अच्छा लगा हो तो प्लीज गाइस वीडियो को लाइक कर देना यार, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आज बहुत बारिश हो रही थी, फिर भी ये शो इन्होंने चलाया, इनके लिए बहुत बहुत थैंक यू। और साथ ही भाई हम भी बारिश में भीगते हुए आए हुए हैं, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना यार अगर शो अच्छा लगा हो, तो चैनल सब्सक्राइब। तो गाइस कल हमारी फ्लाइट है, उसके बाद फिर आपसे हम मिलते हैं नेक्स्ट सीरीज में। बाकी सारी अंडमान निकोबार की सीरीज अब जल्दी आपके सामने आएगी, तो टिल देन गाइस बाय बाय, जय हिंद।